बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ सईद अहमद, आप देख रहे हैं सईद अहमद गोट फार्म। माशाल्लाह से आज पहुँचे हैं हफ्ता मंडी। आज जानवर छोटे माशाल्लाह से खूबसूरत जानवर आए हुए हैं, इस वीडियो में आपको दिखाएंगे मुंदरे अच्छी क्वालिटी के। उसके बाद बड़े जानवर जो आए हैं काटू आए हैं, तो इतना अच्छे नहीं है, 2-3 आए हैं, वो भी लास्ट में आपको दिखाऊँगा इंशाल्लाह। तो वीडियो शुरू करते हैं माशाल्लाह से अच्छे जानवरों से। तो पहले नंबर पे आप चेक करें गोदा थोड़ा जहाँ इन्हें माशाल्लाह से सौदा ठीक है मोली बोलिया सौदा ठीक है माशाल्लाह। कितना आ देंगे कितने पे कितना आ रही थी 30,000 का माशाल्लाह से। बच्चा भी बनने वाला है खूबसूरत, अच्छा बच्चा है, जान अच्छी जान में माशाल्लाह से। लेंथ भी अच्छी है इसकी बच्चे की माशाल्लाह से। खड़ा चेक करें, खूबसूरत है। ये 30,000 का बच्चा बिका है। मौल साहब कितनी महीने में आई? हाँ मौल साहब कितनी महीने में है? 3-3.5 माह का बच्चा है माशाल्लाह से। दोस्तों क्वालिटी के पैसे होते हैं, आपने देख लिया कि 1000 रुपया वापस किया है इन्होंने भाई को, 29 का दिया है माशाल्लाह से। एक ये बच्चा ठहरा है, ये भी इन्हीं के पास है माशाल्लाह से। क्या रेट है भाई जानी दा? मोहब्बत करो माशाल्लाह। ये देखो ये थोड़ा बड़ा है, 29 का बेचे हुए। फुल फाइनल मोहब्बत कितना आ रहे सो? हाँ 36,000 का माशाल्लाह से। दोस्तों ये आप चेक करें क्वालिटी में, ये भी अच्छा आ रहा है, बेहतरीन है माशाल्लाह से। दो इन हाजी साहब के पास भी हैं माशाल्लाह से, ये भी आप चेक करें। ये बच्चा खूबसूरत आ रहा है, क्वालिटी आइज़ वगैरह बेहतरीन माशाल्लाह से। आप दोस्त चेक करें, अगर आपके पास दूध की सहूलत है तो ये बच्चा बेहतरीन बनेगा माशाल्लाह से। मेहनत करेंगे। क्या रेट है सीना? 32,000 माशाल्लाह। मोहब्बत हो जाएगी फुल फाइनल, रुपया ना छोड़ो थी, मोहब्बत कर दी करो। था को लालच रुपये दी नहीं होती, तुम अपनी मेहनत रख के रासरी था करो। 28,000 माशाल्लाह से। मज़ीद भी कमी पेशी कराएंगे अगर भाई कर देगा तो। बाकी चीज़ अच्छी है माशाल्लाह से, देख लें फेस वगैरह। तो दो बच्चे ये भी आ रहे हैं माशाल्लाह से, ये भी आज साहब के पास हैं। और अच्छे बच्चे ये भी लेकर आते हैं, अच्छी लेंथ है आज बच्चों की। थोड़ा सा मंडी की रूटीन सर्दियों की वजह से डाउन जा रही है, रेट थोड़े मेरे हिसाब से कम आ रहे हैं इसलिए, क्योंकि धुंध की वजह से व्यापारी नहीं आ रहे, शौकीन नहीं आ रहे माशाल्लाह से। बाकी बच्चे की खड़त देखें, फेस देखें माशाल्लाह से, लेंथ भी देखें। डबल हड्डी वाला जानवर है माशाल्लाह से, मज़ीद भी बनेगा। अभी तो बच्चा है, ये देखें, ये अभी इसके बाल भी नहीं खुले माशाल्लाह से। इस बच्चे को भी आप चेक करें माशाल्लाह से। क्या रेट की थी बॉस इंदा? क्या रेट है परले का? क्या रेट है? मोहब्बत वाला रेट जो मोहब्बत वाला रेट जो था रेट जो रुपया रू तो बच बने माशाल्लाह से। 45,000 भाई कह रहा है, फाइनल है। क्या उम्र है इन्होंने सही? 3.5 से 4 माह तक है, तकरीबन 2.5 से 3 माह। ये 2.5-3 माह का भाई कह रहा है, वो 4-4.5 माह का भाई कह रहा है माशाल्लाह से। बच्चे बनेंगे मज़ीद भी माशाल्लाह से, बेहतरीन चीज़ें हैं। एक ये भी है माशाल्लाह से इस भाई के पास। मेल है फीमेल है था? माशाल्लाह से मेल है। फेस मज़ीद भी निकालेगा, गुंजाइश है इसके अंदर माशाल्लाह से, अच्छा बन जाएगा। कितना है सही? मोहब्बत करोगे, मज़ीद कमी पेशी करो ना, इन्हें 40 तक फाइनल हो जाएगा माशाल्लाह से। क्या उम्र है इनकी? 4.5-5 माह का है माशाल्लाह से। ये भी अच्छा आ रहा है, इसको भी आप चेक करें माशाल्लाह से। क्वालिटी चेक करें, खूबसूरत प्योर कक्के में माशाल्लाह से। क्या रेट है सी? 35,000। आपके मेरे ख्याल में अपने घर का है या आप भी व्यापार करते हैं? घर का है, क्योंकि मैं आपको फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ माशाल्लाह से। इनके पास भी एक जानवर है। नंबर अपना रेडियो कोई भाई गिनना चाहे था? नंबर है नंबर याद नहीं है माशाल्लाह से। बाकी जो है ना आपको इधर भी चेक कराते हैं। कितनी है नाज खान तो ने? 6-7 जानवर हैं माशाल्लाह से। क्वालिटी चेक करें। रेट मोहब्बत वाला डिवाइस है जालमो, मोहब्बत करनी है बिल्कुल, हिक्का गाल हुए भी गाल ना हुए माशाल्लाह से। दोस्तों चीज़ें चेक करें, आज बच्चे खूबसूरत आए हुए हैं। जो भाई भी कम रेंज वाले बच्चे लेना चाहता है ना,
माशाल्लाह से आज की वीडियो उन दोस्तों के लिए। भाईजान क्या रेट है इनका पुट्ठे के हिसाब से? ओए मोहब्बत कर 28,000 सिर्फ कावड़िया कड़ी। जो 22-23,000 दी देवे ऑफर। दो चार दाने चंगे हैं, दो चार नॉर्मल हैं। 5 भी लेस हैं माशाल्लाह से। 25,000 पुट्ठे के हिसाब से ये आपको मिल जाएंगे। अगर कोई अकेला पसंद आ जाए किसी को वो मिल जाएगा 25 का, अकेला 30 का मिलेगा माशाल्लाह। 2-3 जानवर इसमें अच्छे आ रहे हैं, बाकी 2-3 नॉर्मल हैं। भाई कह रहा है जो अकेला लेंगे तो 30 का, नहीं तो उस पुट्ठे के हिसाब से सारे लेंगे 25 का। ये आ रहे हैं माशाल्लाह से, बनेंगे अच्छे हैं। ये भी नॉर्मल अच्छा दूध पिया हुआ है, अच्छे बन जाएंगे। क्या रेट की थी पिया था इन्हें? 65,000 दोनों का डिमांड है माशाल्लाह से। ये बच्चा जो ठहरा है अच्छी जान में है, ये थोड़ा जो है ना कमज़ोर आ रहा है। तो माशाल्लाह से जिस भाई को भी ये समझ आते हैं मोहब्बत हो जाएगी। खान है कुछ तरह के आज माशाल्लाह से। ये भी आप चेक करें नॉर्मल में आ रहे हैं 3 जानवर इस भाई के पास भी। क्या रेट की थी भाई? मोहब्बत वाला रेट है भी 25,000 माशाल्लाह से। मज़ीद को कमी पेशी थी वे थी फीमेलन मेलन मेलन। ये नॉर्मल में आ रहे हैं 20,000 माशाल्लाह। भाई कह रहा है हो जाएंगे। इधर भी इन भाइयों के पास जानवर ठहरे हैं। कितना अनाज गोला तेरे के लिए? 5-6 जानवर माशाल्लाह से। भाई कह रहे हैं जलसे की वजह से बिक रहा नहीं है, तो बाद में रेट उठेगा। जिस तरह मैंने आपको कहा है वीडियो शुरू करने से पहले भी मैंने आप दोस्तों को बताया कि रेट थोड़े आज मुनासिब हैं, कम है, क्योंकि कस्टमर नहीं आ रहा धरनों की वजह से। अल्लाह पाक उन भाइयों को जज़ाए खैर दे, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए जो भाई शहीद हो गए हैं धरने में। हमें भी अल्लाह पाक जो है ना तौफीक दे हक़ और सच के साथ खड़ने की माशाल्लाह से। भाई क्या रेट कर रहे हो इन 6 जानवरों का? 26,000 माशाल्लाह। जानवर भी अच्छे हैं। मज़ीद अगर भाई मोहब्बत करेगा तो मज़ीद भी कोशिश कराएंगे भाई से। बाकी जानवर अच्छे आ रहे हैं, रेट पहले से ही मुनासिब कर दिया है भाई ने माशाल्लाह। जानवर चेक करें। उम्र कितना होगी भाई इनकी? 6 माह। अंदाज़ा वज़न कितना होगा एक जानवर का? कम से कम 50 किलो होगा जिंदा भाई कह रहा है 50 होगा। मेरे हिसाब से 13-14 किलो तो आराम से एक के अंदर गोश्त है। ऐसे है ना भाई? 13-14 किलो गोश्त है एक के अंदर माशाल्लाह से। बाकी इधर भी लाटें ठहरी हैं, ये भी आपकी है। ये भी 20,000 की आज भाई मूड में ठहरा हुआ है माशाल्लाह से। हाँ बारिश आई हुई है माशाल्लाह से। आप दोस्तों को ये भी चेक करा दिए हैं। बाकी जो कलर वाले बच्चे चेक कराता हूँ माशाल्लाह से आप दोस्तों को। गालमोरे देसी ये नॉर्मल जो ठहरे हैं माशाल्लाह से, बड़ी तादाद में ये भी मौजूद होते हैं। आप चेक करें माशाल्लाह से। ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही ज़्यादा आए हुए हैं माशाल्लाह से। इनका भी रेट आपको देते हैं। ये क्या कहना था वह एक मैं जानना तू ये रसा कहने सामने ले जानना माशाल्लाह को। क्या रेट की थी पो इनका? 28,000 मोहब्बत करो थी 28 कावड़िया खड़ा तले आओ तले भी के तले आओ कोई सीधा सीधा रेट हो सीधा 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 रेट है सीधा सीधा नवे कहन से छेक छोड़ी काम को तो गिन भी सही। हाँ इसमाइल अजीब फिल्म आई नहीं। 10-12 हज़ार वाला जानवर है माशाल्लाह से। बाकी रेट आप लोगों ने सुना है 20-20, 26-26 हज़ार हमारे भी सर से ऊपर जा रहे हैं। बाकी दोस्तों इस तरह के भी व्यापारी मंडियों में होते हैं, इग्नोर क्या करें इन जैसों को, ठीक है। इस तरह के भी माशाल्लाह से बहुत बड़ी तादाद में व्यापारी हजरात मौजूद होते हैं जो कि जानवर लेकर आते हैं फिर अकड़ के ठहर जाते हैं, अगले बंदे को हकीर निगाह से देखते हैं। इनको इग्नोर करो। बाकी माशाल्लाह से जब आपने लेने होंगे तो मुनासिब रेट पे लेकर देंगे। 4 भेड़ें इस भाई के पास भी हैं माशाल्लाह से। भाईजान गब्बान खाली है ना तू? गब्बान कितनी कितनी माँ है गब्बान ना तू? 3.5 माह। क्या रेट की थी वो है?
35 हज़ार माशाल्लाह से। हवाने भी देख लें इनके। बाकी जब आप लेंगे इंशाल्लाह चेक करा के भेजेंगे आप भाइयों को माशाल्लाह से। मोहब्बत अदा कोई मज़ीद थी वैसी 33 हज़ार माशाल्लाह से। भाई ने रेट मुनासिब दे दिया है। तो 4 भेड़ें ये ठहरी हैं नॉर्मल और देसी में माशाल्लाह से। अदा क्या रेट की थी भाई ना है गोदा क्या रेट है? 60 हज़ार देसी भेड़न भाई यार ये जरा रेट हो मैंने ब्याह को मोहब्बत वाला काम कर। फाइनल 45 भाई कह रहा है। मज़ीद भी कमी पेशी हो जाएगी क्योंकि देसी भेड़ें हैं ज़्यादा अच्छी नहीं है। माशाल्लाह से ये एक अच्छी भेड़ आ रही है मेरे ख्याल में है भी। गब्बन फेस भी अच्छा आ रहा है माशाल्लाह से। खूबसूरत है। कस्टमर भी लग रहे हैं। ये नहीं पता कि कहाँ से आए हैं भाई माशाल्लाह से। रेट ले लेते हैं। अदा क्या रेट की थी भाई ना है उस्ताद? विकी है कितने नहीं विकी है? 60 हज़ार की माशाल्लाह से सेल हो गई है भाई कह रहा है। बाकी चीज़ अच्छी है। फेस भी अच्छा है माशाल्लाह से। खूबसूरत आ रही है। आगे चल के आप दोस्तों को माशाल्लाह से बकरे दिखाता हूँ कोई 2-4 जो अच्छे बकरियाँ वगैरह। तो थोड़ा सा आपको वो भी शौक करा दूँ भाई माशाल्लाह। जिस जगह से आप देख रहे हैं कमेंट भी कर दें, लाइक भी कर दें और हो सके तो सब्सक्राइब भी कर दिया करें। हौसला अफजाई हो जाती है। वैसे भी आप दोस्तों ने बहुत मोहब्बत दिखाई है इतने कम वक्त में माशाल्लाह से। अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। आप भाइयों की मोहब्बत है। हम भी अपना मेहनत और ईमानदारी से काम करते रहेंगे इंशाल्लाह। ये एक लाट ठहरी हुई है पट्ठों की है माशाल्लाह से। पट्ठें चेक करें आप। जो भाई भी राजनपुरी के शौकीन हैं माशाल्लाह से। ये अच्छी पट्ठें आ रही हैं इनमें बेहतरीन माशाल्लाह से। मज़ीद भी जान बनाएंगी जब आप खुराक देंगे अच्छी। भाईजान क्या रेट की थी पाओ? 33 हज़ार 30 हज़ार भाई डिमांड कर रहा है माशाल्लाह से। डिमांड भी मुनासिब है। अच्छी पट्ठें आ रही हैं बेहतरीन माशाल्लाह से। जिस भाई को भी ये चाहिए हो कार्गो की सहूलत आल पाकिस्तान है माशाल्लाह से। जो भी चीज़ आपको पसंद आती है माशाल्लाह से हम भेज सकते हैं आपको कार्गो माशाल्लाह से। 3 बकरियां ये आ रही हैं इस भाई के पास। चेक करें अच्छी हाइट की माशाल्लाह से। रेट भी लेते हैं भाईजान के क्या रेट दे रहा है माशाल्लाह से। क्वालिटी चेक करें। बड़ी हाइट की गब्बन बकरियां माशाल्लाह तैयार बकरियां। भाईजान क्या रेट की थी वो? 90 हज़ार पुट्ठे के हिसाब से या अकेली? अगर किसी भाई को एक अकेली पसंद आती है तो उसका क्या है? अकेली भी 90 की मिल जाएगी। फाइनल 80। मज़ीद कोई मोहब्बत? 75 हज़ार भाई कह रहा है। 75 हज़ार की एक बकरी मिल जाएगी। चाहे अकेली लेना चाहें चाहे इकट्ठी लेना चाहें माशाल्लाह से। आप दोस्तों को ये कार्गो भी इसी के अंदर होगी 75 हज़ार के माशाल्लाह से। ये बच्चा कह रही था ये बड़ी बकरी था माशाल्लाह से। बच्चा चेक करें अच्छा आ रहा है मेरे ख्याल में है कि 2-3 दिन का। खूबसूरत क्वालिटी चेक करें गुलाबी में माशाल्लाह से। माशाल्लाह से चेक करें बच्चा क्वालिटी चेक करें। कलर भी अच्छा आ रहा है। इसी बकरी का है भाई क्या रेट कर रहे हो? 1 लाख डिमांड है इस बकरी का। वो बच्चा है माशाल्लाह से। और इस टैडी की और मोहब्बत कर क्या थी है? 1,20,000 भाई कह रहा है फाइनल 1 लाख। लेकिन भाई की डिमांड बहुत ज़्यादा है बहुत ज़्यादा है। मोहब्बत कर चीज़ चंगी है लगा बहुत ज़्यादा है रेट है। लाख रुपए दी वाह यार वाह। धंधे की में 2 दांत में माशाल्लाह से लाख डिमांड कर रहा है भाई। बाकी आप देख लें मेरे हिसाब से तो ये 30-35 हज़ार की थी। भाई ने 1 लाख मांग लिया क्योंकि मेरे पास भी ठहरी हुई है प्योर बर्बरी। ये टैडी में आ रही थी। प्योर बर्बरी भी मेरे पास ठहरी हुई है माशाल्लाह से। इतने की नहीं है मेरी अपनी भी 55-60 इस रेंज में ख़रीद है। अच्छी क्वालिटी की वो भी छोटे कानों में बेहतरीन चीज़ माशाल्लाह से। दोस्तों मांगने से कुछ नहीं होता। आप अगर किसी समझदार के पास आते हैं तो आपको अच्छी ख़रीदारी करा के दे सकता है वो बंदा। बाकी मांगने से इनको मांगने नहीं है। जितना मांगे इनकी मर्जी है। चीज़ बिकती है अपने रेट पे।
तो माशाल्लाह से ये मुल्तानी नाची के बच्चे आ रहे हैं, ये भी आप दोस्तों को चेक करा रहा हूँ, चेक करें। मौल साहब क्या रेट की थी वो जोड़ी का? 25,000 डिमांड है, फाइनल देता रुपया ना छोड़ो। फाइनल चाचू जय जय फाइनल चाचू तक रुपया 22,000 22,000 की माशाल्लाह से ये यार ये वड्डे जरे खड़न थोड़े ये 25,000 नारायण मादान मादान यही मादी है। 25,000 इन चारों का माशाल्लाह से डिमांड है। बाकी मोहब्बत हो जाएगी, जो भाई भी लेना चाहे। छोटे बच्चे भी तो रहे हैं ना। भाई साहब क्या रेट की थी पाओ? 15,000 माशाल्लाह से 15,000 डिमांड है। बाकी मोहब्बत हो जाएगी, 2-3 हज़ार छुड़वा लेंगे माशाल्लाह से। ये भी आप चेक करें, DDP में आ रहा है माशाल्लाह से। अच्छा इनका क्या रेट है थी? फीमेल है मेल है? ये नर आ रहा है माशाल्लाह से, नर है ना। 25,000 माशाल्लाह से डिमांड कर रहे हैं। ये भी अच्छा बनेगा अगर आप अच्छी खुराक देते हैं तो माशाल्लाह से। दोस्तों आप दोस्तों ने देखा है कि जो बंदा अगर कोई अच्छा वीडियो भेज रहा है आप दोस्तों को और अच्छा रिस्पॉन्स दे रहा है, आपके नॉलेज में इजाफा कर रहा है, तो उसको थोड़ी सी मुश्किलात भी फेस करनी पड़ती हैं। जो आपने मंडी में देखी भी हैं कि रेट भी सही नहीं देते, ऊपर बता देते हैं ताकि इसका कस्टमर ख़राब हो। तो आप लोगों ने परेशान नहीं होना, टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि हर बंदा एक जैसा नहीं होता मंडी के अंदर। कुछ लोग होते हैं रेट गलत देते हैं, लेकिन हम गलत रेट नहीं देंगे आपको। जो हमारी समझ में आएगा हम आपको बता सकते हैं। बाकी आगे आपके ऊपर है, आप जितना शौक़ के पैसे भर सकते हैं भरें। चीज़ अपने रेट पे बिकती है, शौक़ अपनी जगह। चीज़ की कीमत मंडियों में पता चलती है कि उसकी डिमांड क्या है, खूबसूरती क्या है। बाकी जो दोस्त हाई क्लास ब्रीड करके बेच रहे होते हैं वो उनकी अपनी मर्जी होती है। असल तो गोश्त में बिकना होता है ना चीज़ ने। तो आप ये देखा करें कि हमारा काम किस तरह का है। अच्छा काम कर रहे हैं तो आप हमें अप्रिशिएट करें, अगर बुरा काम कर रहे हैं तो आप हमें कमेंट करें, ताकि हमें पता चले हमारे इस व्लॉग से आपको कोई फ़ायदा पहुंचा है कि नहीं पहुंचा। बाकी लेना ना लेना वो तो नसीब की बात है। अल्लाह पाक ने आपका और मेरा रिज़्क़ अपने हाथ में रखा है, किसी इंसान के हाथ में नहीं है। बाकी आपकी मोहब्बत है। जो भाई भी रब्ता करते हैं मैं उन सब का शुक्रगुज़ार हूँ। जो भाई भी सब्सक्राइब करते हैं, फॉलो लाइक करते हैं, उनका भी शुक्रिया। तो आज की वीडियो यही थी, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।